है हार्ड कॉपर ट्यूब जो है वीआरबी, वीआरएफ और डक्टेबल एसी सब में जो है ये सब इस्तेमाल किया जाता है हार्ड कॉपर ट्यूब। जबकि ये जो है फ्लेक्सिबल कॉपर ट्यूब है। तो फ्लेक्सिबल कॉपर ट्यूब जो है वो सिंगल फेज़ में ज़्यादातर जो है यूज़ किया जाता है। स्प्लिट एसी, विंडो एसी और ये इसके में टावर एसी सब में जो है 3 फेज़ में भी जो इसका इस्तेमाल होता है। ये लेकिन ये जो है रोल साइज़ में आता है। जबकि हार्ड कॉपर ट्यूब जो है वो रोल में नहीं आता है। हार्ड कॉपर ट्यूब जो है इसका लंबाई और चौड़ाई साइज़ में आता है ये।